Pangot is a beautiful hill station located in Nainital, district of Uttarakhand, India. Surrounded by lush green forests and snow-capped mountains, Pangot is known for its stunning vistas and serene atmosphere. It is a popular destination for bird watchers as it is home to several species of rare and exotic birds. Adventure enthusiasts also flock to Pangot for trekking, hiking, and camping. Hello everyone, if you're looking for comfy wooden cottages or want to have the best luxury resort experience in Pangot, then Nest Cottages is the best choice. This video is in 2 parts. Enjoy! हाँ चलो चलो हाँ ले लिए चलो बारिश हो रही है निकलो भागो तेज हो जानी है भीग जाना वेलकम रेन है ये क्या काम करेगा वेलकम ड्रिंक की जगह ये वेलकम रेन है जाना किधर है चली जाओ बस चली जाओ रिसेप्शन का है रिसेप्शन नेक्स्ट का चलो दूसरी जा डांसिंग भाग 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 बाहर जैसे ही हम लोग पहुंचे वैसे ही रेन स्टार्ट हो गई है ओके फाइन गुड व्यू हमने 2 एडजेसेंट लग्जरी कॉटेजेस बुक किए थे. Rooms were beautiful, spacious and comfy. It had a fireplace too. पीपल कहाँ टंगी हो तुम बोलो गिर मत जाना इसमें से निकल जाएगी निकल जाएगी पंखे पे लटके हो नीचे आके दिखाओ नीचे आओ बैठा ही क्या कहाँ 12 बजे तक मौसम चिकन है भल यही चाय बने थे बनाओ चाय बच्चा अभी नहीं थोड़ी देर बाद चाय तो बन जाएगी कैसे होता है कुछ नहीं नजर आ रहा है. आन्या इज एंजॉयिंग मैगी इन पंगोट जो कि अभी एकदम भर गया हुआ है. अगर आप भी मेरी तरह भीड़ भाड़ पसंद नहीं करते हो तो पंगोट इज़ द बेस्ट चॉइस, बिलीव मी. इवनिंग में हमने सोचा थोड़ा बाहर आसपास घूम लिया जाए.
देखो यहाँ गहराई दिख रही है, पेड़ कहाँ से कहाँ गए हैं। दिख रहा है ना, यहाँ तो गड्ढा दिख रहा है, नीचे कैसे बादल घुसे हुए हैं। ये देखो वहाँ बादल बहुत छिपे हुए हैं। देखो फॉर्म कितना बड़ा बड़ा। पकड़ ली। यही फोटो है। इसमें पानी भी गिर रहा है। कितना बोल रही है। चिड़िया नहीं दिख रही है। कुत्ता भौंका था जो। कुछ कुछ पत्ते भैया जो पता हो वही तोड़ना, नहीं तो तुम भी करो। पोलर बेयर, इनको पकड़ो। इनको पकड़ो, पोलर बेयर। पोलर बेयर पकड़ो। सही जंगली बच्चा लग रहा है। अच्छा कंटो को लगा लिया। अनेक गाना सुनाओ चलो कोई भी। हे एवरीबॉडी वाला सुना तो दूसरा सुनाओ। जल्दी जल्दी जल्दी। बोनफायर का मतलब यही होता है। पहले पापा शुरू करेंगे। ये गलत बात है। ठीक है। रुको ना। तेरी याद में तेरा आसमां। वेरी गुड। बड़ा मेहरबान तू बख्शिश का, सभी का है तू, सभी तेरे खुदा मेरे, तू बख्शिश का। नानी तुम्हारी बारी। और इस तरह हमारा डे 1 एंड होता है। सी यू इन नेक्स्ट पार्ट। बाय बाय।